Murad Said Sahib, aapki takreer maine suni. Pehle to mubarak deta hu aapko ke ye jo aaj aapne initiative liya, Secretary Sahib aapko bhi, aapke amle ko bhi jinhone mehnat karke is initiative ko itni jaldi 500 locations ke upar ye activate kiya, main aap sabko aaj خراج تحسین پیش کرتا ہوں پہلی چیز کہ پاکستان کا جو اوورسیز ہمارا جو مزدور ہے جو یہاں سے باہر جاتا ہے محنت کش ہے محنت کرتا ہے مزدوری کرتا ہے اور میں میرا ان سے زیادہ باقی پاکستانیوں سے زیادہ میرا ان سے انٹریکشن ہے میرا ان سے رابطہ زیادہ رہا ہے ماضی میں تو میں ان کو بڑی اچھی طرح جانتا ہوں میں جانتا ہوں کہ یہ اپنے فیملیز کو چھوڑ کے جاتے ہیں کئی دفعہ سال میں ایک یا دو دفعہ اپنے بچوں کو اور اپنی بیویوں کو ملتے ہیں ماں باپ کو ملتے ہیں کئی دفعہ ایسی ایسی بھی کئیوں کی نوکری ہیں جو کہ سال میں ایک دفعہ آتے ہیں صرف عید کے اوپر وہ بھی ایک عید پہ ان کو موقع ملتا ہے اپنے ماں باپ سے ملنے کا بچوں سے ملنے کا تو جو بھی اتنی محنت کرتا ہے پہلے تو اپنے گھر کو چلانے کے لیے یہ اللہ کے بڑے قریب ہوتے ہیں لوگ اور پھر جو وہاں سے کمائی کر کے جب وہ پیسے بھیجتے ہیں پاکستان تو آپ یہ سمجھ جائیں کہ ان کے پیسے کے اوپر آج پاکستان چل رہا ہے یہ جو ریمیٹنسز بھیجتے ہیں ہمارے مزدور جو باہر کام کرتے ہیں اور جن مشکل حالات میں کرتے ہیں میں یہ بھی آپ کو کہوں کہ کئی دفعہ بڑی چھے چھے آٹھ آٹھ مزدور ایک کمرے میں نیند بھی پوری نہیں ان کی ہوتی دو دو نوکریاں کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے پیسہ بنانا ہے اور پھر ائرپورٹ پہ ان کے کئی دفعہ مشکلات آتی ہیں تو ان کی اس ملک کو خاص میں ہمیشہ سمجھتا تھا کہ ہمیں ان کی بڑی قدر کرنی چاہیے اور وہ قدر ہم نہیں کرتے تھے ہماری ایمبسیز جو تھیں باہر وہ اس طرح ان بچارے مزدوروں کو جب مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا ہماری ایمبسیز اس طرح ان کا دھیان نہیں رکھتی تھی تو جب سے ہماری حکومت آئی ہے ہم نے پہلے تو میں نے اپنے سارے ایمبیسڈرز کو فورن آفس کو سب کو کہا ہے کہ ساری ہماری ایمبسیز خاص توجہ دیں اپنے یہ جو محنت کش ہمارے لوگ باہر کام کر رہے ہیں وہ مجبوری میں جاتے ہیں اس لیے کہ ہم نے اپنے ملک میں وہ حالات ہی نہیں پیدا کیے کہ ان کی وہ یہاں نوکریاں کر سکیں اور پھر ان کے لیے جو وہ پیسے بھیجتے ہیں وہاں سے ان کے لیے ہم سہولتیں دیں ان کے لیے آسانی پیدا کریں اور بلکہ ایک سٹیپ آگے چلے جائیں ان کو اگر وہ لیگل چینلز کے تھرو بینک کے ذریعے یا ہمارے جو لیگل چینل پاکستان پوسٹ اس کے ذریعے جب پیسہ بھیجتے ہیں تو ہم ان کو انسینٹیو دیں ان کو ایکسٹرا پیسے دیں ان کے لیے کوئی یعنی ان کے لیے یہ نہیں کہ ان کو نقصان ہو ان کو فائدہ پہنچائیں اس کے لیے بھی ہماری پوری سکیم تیار ہو رہی ہے کہ ہم ان کے لیے جو باہر مزدور پیسے بھیجیں گے بینکوں کے ذریعے یا لیگل چینلز کے ذریعے یا پاکستان پوسٹ کے ذریعے تو ان کے لیے پھر ہم پرائزز دیں گے کوئی پیسے دیں گے ان کے لیے کوئی سپیشل کارڈ لے کے آئیں گے تاکہ ان کے لیے آسانیاں ہوں اور ان کو پھر ہم نے یہ بھی سوچا ہے کہ ان کے گھر والوں کو ہم ہیلتھ کارڈ دیں گے جو ہمارا ہیلتھ انشورنس ہے 7,20,000 روپے کی ہم ان کو ان کی فیملیز کو دیں گے تاکہ ان کو ایک ان کے لیے وہ جو محنت کر رہے ہیں تو ان کے کم از کم گھر والوں کے لیے ہم کچھ کر سکیں تو سب سے پہلے تو یہ چیز کہ یہ جو پاکستان پوسٹ کا انیشیٹو ہے یہ ہمارے اس طبقے کی مدد کر رہا ہے جو اس سب سے زیادہ محنت کرتا ہے باہر جا کے مشکل حالات میں محنت کرتا ہے اور پھر ان کے لیے آسانی پیدا کریں کہ وہ جب اپنے گھر میں پیسے بھیجتے ہیں تو ان کے لیے پاکستان پوسٹ کہ یہ جو 500 پوسٹ آفیسز وہ ایک بن جائیں گے ان کے لیے اپنے علاقوں میں پیسہ پہنچانے کے لیے دوسری چیز جو گورنمنٹ
गवर्नमेंट का जो नया पाकिस्तान की मैं जब बात करता हूं तो एक नई सोच की बात करता हूं। गवर्नमेंट का सबसे बड़ा काम अपने लोगों की जिंदगी आसान करना होता है, ये सबसे बड़ा काम गवर्नमेंट होती लोगों के लिए। बदकिस्मती से क्योंकि यहां अंग्रेज के आने से पहले बादशाह थी, तो बादशाह जो होते हैं वो तो लोग बादशाह की खिदमत करने के लिए होते हैं। वो डेमोक्रेसी और बादशाहत में फर्क क्या होता है कि डेमोक्रेसी होती है लोगों के लिए, और जितनी अच्छी डेमोक्रेसी उतनी हुकूमत अवाम की खिदमत करती है, और बादशाहत में अवाम बादशाह की खिदमत करती है। तो जब अंग्रेजों की हुकूमत थी तो वो एक बाहर से एक पावर आई थी जो हमारी खिदमत नहीं करने आई थी, वो भी चाहती थी कि अवाम उनकी खिदमत करे, हमारा पैसा यहां से बाहर जाता था। बदकिस्मती से जब हमारी अपनी हम आज़ाद हुए तो हमारी हुकूमतों ने वो जो माइंडसेट था वो चेंज नहीं किया। सरकारी दफ्तर में जाओ तो वो हमारे ऑफिसर ऐसे बैठे होते हैं, वो अंग्रेज़ के ज़माने का ये सोच है कि वो जो भी आए वो एक गुलाम है और वो बड़ा, यानी वो अपना काम करता था जो भी सरकारी ऑफिसर, तो वो ये समझता था बड़ा एहसान कर रहा है किसी के ऊपर, हालांकि लोगों के पैसे के ऊपर वो ऑफिसर्स चलते हैं। ये हमने जेन चेंज करना है, और मेरी सारी कोशिश ये है कि हम एक बड़ा एक अजीम मुल्क तब बनेंगे जब हमारी हुकूमत अपनी अवाम की खिदमत करेगी। ऑफिसर्स में हम उनके काम करेंगे जिस तरह के हमारी एक ड्यूटी है, हम उनके लिए आसानियाँ पैदा करेंगे जिस तरह ये पाकिस्तान पोस्ट कर रहा है कि हमारे जब सरकारी हॉस्पिटल्स में लोग जाएंगे तो इस तरह नहीं बैठेंगे जिस तरह एक अच्छे प्राइवेट हॉस्पिटल में जो पैसे दे के लोग जाते हैं, उस तरह हम अपने अवाम को ट्रीट करेंगे। स्कूलों के अंदर हमारे जो सरकारी स्कूल हैं उनके अंदर भी उसी तरह की तालीम मिलेगी जो प्राइवेट स्कूलों में मिलेगी, और वो सिर्फ एक माइंडसेट चेंज करना है। बदकिस्मती से ये जो हमारा माइंडसेट है ये अभी आहिस्ता आहिस्ता बदलेगा, लेकिन बदल जाएगा, क्योंकि हमारी हुकूमत में सबसे पहले हम जब कैबिनेट की मीटिंग करते हैं तो मैं अपने सारे कैबिनेट मिनिस्टर से ये पूछता हूँ हर हफ्ते कि कोई ऐसी चीज़ बताओ कि अपनी मिनिस्ट्री में आप करें जिसमें एक आम इंसान की ज़िंदगी बेहतर हो, कोई सोचो ऐसी चीज़। तो हम सोच बदलने की कोशिश हो रही है कि लोग अपनी सोच लेके आएँ कि हम जब हुकूमत में आते हैं हम अपनी खिदमत करने नहीं आते हैं, हम अपने अवाम की खिदमत करने आते हैं। और यही पुलिस के थानों में, पुलिस का थाना अब मैंने ख़ास तौर पे जो पंजाब के नए आईजी आए हैं अब मैंने उनसे यही कहा है कि मैं देखना चाहता हूँ कि आपकी जब हर जो डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो आपके पुलिस वाले हैं अपनी एक्सरसाइज करें कि आपके हर थाने में कैसे आप एक आम इंसान की ज़िंदगी आसान करेंगे। कैसे होगा कि आम इंसान एक थाने में जाएगा और वो समझेगा कि ये थाना मेरी हिफाजत के लिए है, इधर मेरी मदद होगी। ये इंशाल्लाह आप देखते रहें आहिस्ता आहिस्ता ये चेंज आता रहेगा, और ये चेंज जब आएगा तो ये जो मुल्क आप देखेंगे, हमारी जो आवाम है जो एक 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 सिस्टम में दबी हुई है, ये जैसी जैसी आवाम खड़ी होती जाएगी, जैसी जैसी आप देखेंगे कि आवाम को पता चलेगा कि हुकूमत उनकी खिदमत करने के लिए, ये एक जो स्टेक होल्डर्स बन जाएंगे मुल्क के लिए, आप देखेंगे कि ये चेंज कितनी तेज़ी से बढ़ता जाएगा। हम जब मदीना की रियासत की बात करते हैं तो याद रखें कि मदीना की रियासत पहले दिन ही बन गई, सोच नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों की सोच पहले बदली, और फिर जैसी जैसी सोच बदलती रही वो कौम उठती गई। और ये तो तारीख का हिस्सा है कि वो कौम जिसको कोई पूछता नहीं था वो दुनिया की अजीम तरीन कौम चंद सालों के अंदर बन गई। आखिर में जो मैं बात करना चाहता हूँ वो है मेरिट की। देखिए इदारे जो अभी मुराद ने बताया कि यही इदारा था इतना नुकसान कर रहा था, और यही इदारा गवर्नमेंट का इदारा है, और ये अब इसने पहले नुकसान कम किया और अगले साल ये नफ़ा बनाना शुरू हो जाएगा। इसकी वजह ये है एक ही चीज़, मेरिट।
देखिए दुनिया के अंदर वो निज़ाम कामयाब होता है जिसमें मेरिट होती है। उमूमन जमहूरियत के अंदर, जमहूरियत ने बादशाह से आगे इसलिए निकल गई कि जमहूरियत के अंदर मेरिट है, बादशाह के अंदर तो खून के ऊपर ऊपर आता है कोई कि मेरा बाप था तो दादा था, तो इस तरह बड़ी पोजीशन मिलती है। लेकिन जमहूरियत के अंदर तो एक मेरिट के ऊपर लोग ऊपर आते हैं, इसलिए जमहूरियत ने बादशाह को शिकस्त दी। मुसलमान इसलिए पीछे रह गए, हम एक जमहूरी कल्चर से बादशाह की तरफ चले गए और मगरब में बादशाह से वो जमहूरियत की तरफ चले गए और वो पीछे छोड़ गए हमें। आज अगर चाइना दुनिया में सबसे तेज़ी से तरक्की कर रहा है, हालांकि उनकी इलेक्ट्रल डेमोक्रेसी नहीं है, उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि चाइना ने एक बड़ा ज़बरदस्त मेरिट का सिस्टम निकाल लिया। उनकी जो कम्युनिस्ट पार्टी का सिस्टम है वो सारे मुल्क में बाकायदा देखता है कि मेरिट के ऊपर टेस्ट करता है और लोगों को आहिस्ता आहिस्ता मेरिट के ऊपर लेके आते हैं। और इनके जो अभी प्रेसिडेंट शी हैं, शी जिनपिंग, और इनके जो प्राइम मिनिस्टर पीएम ली हैं, ये दोनों एक बड़े 30-30, 40-40 साल की इनकी मेहनत के बाद और ये आहिस्ता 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 करके ऊपर पहुंचे, तो उनका मुकाबला कभी भी वो नहीं लोग कर सकते जिधर एक मेरिट का सिस्टम नहीं होता। कभी वो सिस्टम इनको हरा ही नहीं सकता, और वही हमने पाकिस्तान में अब पूरा जोर लगाना है, मेरिट का सिस्टम लेके आना है। हर जगह कोशिश हम पूरी कर रहे हैं कि हर जगह हम इदारों को ठीक करें मेरिट के ऊपर, कि वो लोग जो सबसे काबिल हैं उनको ऊपर लेके आए ताकि वो इदारे ऊपर उठाएं। जिस तरह ये मुराद ने आपके सामने है, पाकिस्तान पोस्ट की अगर आप फिगर्स देखें, हम पहले कितना नुकसान कर रहे था, अब नुकसान बिल्कुल कम हो गया, और जिस तरह इंशाल्लाह अगले साल इंशाल्लाह ये नफ़े में चला जाएगा, उसी तरह हमने पीआई में भी कोशिश की, उस तरह हमने पावर सेक्टर के अंदर भी चोरी ख़त्म की, चोरी कम की मतलब, और उससे हमने 100 अरब रुपया एक साल के अंदर बचाया अपने पावर सेक्टर को। तो ये हर इदारे के अंदर पहले ये कोशिश हो रही है कि मेरिट के ऊपर लोग आए। जो हमारा 2018-19 का साल था, मुश्किल साल था, स्टेबलाइजेशन का साल था। हमारे लिए मुश्किल इसलिए था कि पहले सारे जो खसारे थे उनको पूरा जोर लगा रहे हैं ठीक करने के लिए, और स्टेबल करना था अपनी इकॉनमी को। रुपया हमारा मुश्किल में था, फॉरेन एक्सचेंज हमारे पास कम था, इंपोर्ट्स तकरीबन 60 अरब डॉलर की थी, एक्सपोर्ट्स 20 अरब डॉलर की थी, मुल्क के हालात मुश्किल थे। अब ये जो हमने सबसे पहले कोशिश की है 2019 में कि स्टेबलाइज करें अपनी इकॉनमी, और इंशाल्लाह जो 2020 होगा वो होगा पाकिस्तान का वो साल जिसमें पाकिस्तान तरक्की करेगा, आगे बढ़ेगा, अपनी इकॉनमी हमारी बढ़ाएगा, जिसमें अपनी आवाम के लिए नौकरियां हम बनाएंगे, इस सिस्टम के अंदर नौकरियां पैदा करेंगे। जो भी अब हमारी जो अगला प्रोग्राम है ग्रोथ का, वो आप देखेंगे कि सारी कोशिश अभी होगी कि एक तरफ आवाम के लिए नौकरियां पैदा की जाएं और दूसरी तरफ जो हमारा गुरबत का जो ख़त्म करने का प्रोग्राम है, जो हमारा ये एहसास प्रोग्राम है, इसको पूरी तरह आप चलाएं और अपने जो निचले बड़े मुश्किल तबके में लोग हैं उनको उठाने के लिए हमारा ये एहसास प्रोग्राम पूरा आपके सामने आए। फिर से मैं मुबारक देता हूँ मुराद सईद आपको और पाकिस्तान पोस्ट के सब लोगों को, सेक्रेटरी साहब आपको, सारे आपके अमला को बहुत बहुत मुबारक।